हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में हमने एक पीसी रेडी किया है मोहम्मद कासिम भाई के लिए और इनका ताल्लुक है आज़ाद कश्मीर से। आज़ाद कश्मीर से उन्होंने हमें ऑर्डर किया है। इसके अंदर हमने जो स्पेक्स इस्तेमाल किए हैं, इसके अंदर हमने राइजन 5 3600 प्रोसेसर इस्तेमाल किया है, B450 का मदरबोर्ड इस्तेमाल किया है, 128 GB SSD, 500 GB हार्ड, 8 GB रैम, 600 वोल्ट सप्लाई। इसके अलावा हमने इसके अंदर गेमिंग केस फ्रोजर का इस्तेमाल किया है, जिसके अंदर आपको 3 ARGB फैन मिलेंगे। शेडो इसका मॉडल है। और इसके अलावा हमने इसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल किया है वो आपको मिलेगा RX 598 GB DDR5 256 बिट ब्लू एडिशन। साथ ही साथ हमने इसके अंदर कीबोर्ड माउस भी ऐड किए हैं। तो ये पूरा पीसी हमने रेडी करके दिया सिर्फ और सिर्फ 1,02,000 के अंदर मोहम्मद कासिम भाई को, और इनका ताल्लुक आज़ाद कश्मीर से। अगर आप भी कोई पीसी लेना चाहते हैं तो रब्ता करके बाय कर सकते हैं। बेंच मार्किंग के साथ आपको पूरा पीसी रेडी करके दिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम।